रंगों वाला जादुई उत्सव, गोलू और प्रेम की पिचकारी। बहुत पुरानी बात है। पहाड़ों की गोद में बसा था एक नन्हा सा गांव रंगपुर। यहाँ की हवाओं में फूलों की खुशबू और मिट्टी में रंगों का जादू था। यहाँ के लोग सिर्फ रंगों से नहीं, बल्कि एक दूसरे के प्रति अपने प्यार और सद्भाव से पहचाने जाते थे। जब फिजा में घुला गुलाल, होली का त्योहार करीब था, गांव की गलियों में ढोल की धमक धमक सुनाई देने लगी थी। बच्चे टोलियां बनाकर घूम रहे थे और हर घर की छत पर लाल, पीला और गुलाबी गुलाल सूख रहा था। ऐसा लगता था मानो पूरा आसमान ही होली खेलने के लिए जमीन पर उतर आया हो। इस गांव का सबसे प्यारा सदस्य था गोलू खरगोश। गोलू जितना मासूम था, उतना ही शरारती भी। उसके साथ हमेशा उसके 3 पक्के यार रहते थे। चीकू गिलहरी, जो बहुत ही समझदार और शांत थी। मोटू भालू, जो दिल का साफ था पर उत्साह में कभी कभी अपनी ताकत भूल जाता था। मीठू तोता, जिसकी बातों और गानों के बिना महफिल अधूरी थी। होली की पूर्व संध्या पर गोलू अपनी दादी के पास गया। दादी ने बरसों पुरानी नक्काशीदार लकड़ी की एक संदूक खोली। जैसे ही संदूक का ढक्कन खुला, कमरे में एक सुनहरी रोशनी फैल गई। अंदर एक अद्भुत चमकती हुई पिचकारी थी। दादी ने उसे गोलू को सौंपते हुए कहा, बेटा, ये साधारण पिचकारी नहीं है। इसके रंग तभी जादुई बनेंगे जब तुम्हारा दिल साफ और इरादा नेक होगा। अगर तुमने किसी को डराने या दुखाने के लिए इसका उपयोग किया, तो इसका जादू मिट्टी बन जाएगा। होली का वो सतरंगी सवेरा। अगले दिन सूरज निकलते ही रंगपुर में खुशियों का सैलाब आ गया। गोलू अपनी जादुई पिचकारी लेकर निकला। जैसे ही उसने हवा में फुहार छोड़ी, एक चमत्कार हुआ। पानी की बूंदें हवा में ही नन्ही तितलियां बन गईं। हवा में उड़ता गुलाल असली मोगरे और गुलाब के फूलों में बदल गया। जहां जहां रंग गिरा, वहां से मीठी खुशबू आने लगी। बच्चे चिल्ला उठे, तारांकन जादुई होली। जादू मस्ती के बीच मोटू भालू जोश में होश खो बैठा। उसने जोर से चिल्लाते हुए चीकू गिलहरी पर रंगों की एक भारी बाल्टी डाल दी। बेचारी छोटी चीकू डर गई और उसकी आंखों में आंसू आ गए। अचानक जादुई पिचकारी की चमक फीकी पड़ गई। फूलों की जगह कीचड़ जैसी गंध आने लगी। गोलू ने तुरंत सबको रोका। उसने मोटू के कंधे पर हाथ रखा और प्यार से समझाया, तारांकन दोस्त, होली किसी को डराने का नाम नहीं है। असली रंग तो वो है जो सबके चेहरे पर मुस्कान लाए। मोटू को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने कान पकड़कर चीकू से माफी मांगी। जैसे ही चीकू मुस्कुराई और उसने मोटू को माफ किया, वैसे ही पिचकारी फिर से जगमगा उठी। सच्ची होली का संदेश। उस दिन रंगपुर ने सीखा कि 1. क्षमा करना सबसे बड़ा रंग है। 2. त्योहार तभी जादुई होता है जब उसमें अपनापन हो। 3. खुशियां बांटने से 1000 गुना बढ़ जाती हैं। तब से आज तक रंगपुर की होली पूरी दुनिया में मशहूर है, क्योंकि वहां आज भी लोग रंगों से पहले दिलों से खेलते हैं।